दिल में कैसी कशक सी जगी। अतुला टनल ऐसे कुछ जो है, वहाँ से उतरो, वहाँ से लोकल बस आती है, आपको ऑडियो वाटर लोकल बस, वो चाहे लोकल बस ले लेंगे ताकि आराम से देखो। और ये सब पता है, वैसे प्रभुदा का गाना प्रतिभा बोल रही थी, मैं वो Mm-hmm.